तो हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। तो दोस्तों अभी मुझे हुए हैं 2 पार्सल रिसीव, तो फटाफट से खोलते हैं और देखते हैं इनके अंदर क्या है। अरे ये क्या, पेटी के अंदर पेटी तो निकल चुका है। यहाँ पे एक प्लग टाइप का, और अब निकल चुका है प्यारा सा केटल, जो सच में बहुत प्यारा लग रहा था, छोटा सा। और एक थैला था जिसके दाने हम फोड़ते हैं। और अभी कट्टे में क्या है तो देखते हैं, फटाफट से इसका करते चीर फाड़। तो यहाँ पे कट्टे का चीर फाड़ तो हो गया है, बट ये थैला फट ही नहीं रहा। फट जा भाई फट जा। और फट चुका है थैला, और इसमें से निकल चुका है बैग। तो ये बैग में तो टायर भी है, और तो छोटा सा बैग है मस्त सा। और यहाँ पे 2 पार्सल रिसीव हुए थे, बैग और केटल प्यारी सी।